Good morning, students. Today's topic is full adder. We are done with half adder. In half adder, we subtract two number at a time, whereas in case of full adder, we subtract three number at a time. That means we subtract A, B, and C. How we subtract? First of all, we subtract B from A, and from that result we subtract C. That means A minus B minus C. तो हम यहाँ start करते हैं. Full subtractor, this is full. The full subtractor calculate difference between three inputs, say A, B, and C, and find the two outputs. One is difference and the another is borrow. तो हम start करेंगे. सबसे पहला काम हमारा है block diagram को draw करना. तो block diagram draw करने के लिए box लेंगे. उसमें हम क्या लिखेंगे? Full subtractor, three inputs A, B, C, two outputs, one is difference and another is borrow. So this is our full subtractor. Step number one पर हम move करते हैं. Step number one sorry हो चुका है. Step number one means we identify the problem. The problem is that we have to find the difference between three numbers. We identify the inputs. There are three inputs A, B, and C. Second thing, we have to identify the output. We have two outputs. One is difference and another is borrow. Now we move to the step number two. Step number two is our draw the truth table between inputs and outputs. तो हम input output में truth table draw करते हैं. Inputs are A, B, C. Output is difference and borrow. तो A, B, C हमारे पास eight combination A, B, C के होंगे. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 2, 0, 1, 1, 3. This is 4, 1, 0, 1, 5, 1, 1, 0, 6, 1, 1, 1 is 7. तो difference calculate करते हैं. First of all, हम A में से B को subtract करेंगे. जो result आएगा उसमें से C को subtract करेंगे. तो 0 minus 0 is 0. 0 minus 0 is 0. Difference is 0. Borrow is 0. 0 minus 0, result is 0. 0 minus 1. 0 में से 1 minus subtract नहीं होगा. 0 में से 1 subtract करने के लिए मुझे 1 borrow लेंगे. 1 borrow लेते ही 0 2 बन जाएगा. 1 subtract करेंगे तो difference is 1. 0 minus 1. Again not possible. 0 minus 1 करने के लिए हम क्या लेंगे? Borrow. 2 हो जाएगा ये. 2 minus 1 is 1. 1 minus 1 is 1. 0 minus 1. Again I need 1 borrow. 0 minus 1 borrow is 1. तो ये हो गया 2. 2 minus 1 is 1. 1 minus 1 is 0. 1 minus 0 is 1. 1 minus 0 is 1. No borrow. 1 minus 0 is 1. 1 minus 1 is 0. No borrow. 1 minus 1 is 0. 0 minus 0 is 0. No borrow. 1 minus 1 is 0. 0 minus 1, 1 borrow, 1 difference. ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है. जब भी हम 0 में से 1 को subtract करते हैं तो मेरे पास difference कितना आता है? 1. और borrow भी कितना आता है मेरे पास? 1. फिर से देखते हैं. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 0 minus 1, 1. And 1 borrow. 0 minus 1, 1 borrow. तो 0 minus 1 is 1. 1 minus 0, 1. 0 minus 1, 1 borrow. 1 minus 1 is 0. 1 minus 0 is 1. 1 minus 0, 1. No borrow. 1 minus 0, 1. 1 minus 1, 0. No borrow. 1 minus 1, 0. 0 minus 0, difference 0. Borrow 0. 1 minus 1, 0. 0 minus 1, 1 borrow, 1 difference. तो हम लोगों ने यहाँ पर truth table draw कर ली है. Next job है मुझे draw करनी है यहाँ पर expression. तो this is step number 3. We write the output expression and after that we simplify it. तो output expression में सबसे पहले लिखते हैं हम difference की output expression. 1, 2, 3, 4 places पर ये 1 है. First हम देखते हैं this difference is A bar, B bar, C plus. Next this is 1. 1 के corresponding मेरे पास है A bar, B,
सी बार ए बार बी सी बार प्लस नेक्स्ट वन इज ए बी बार सी बार ए बी बार सी बार और लास्ट वन है दिस इज ए बी एंड सी. सिमिलरली वी राइट द एक्सप्रेशन फॉर बोरो. वन टू थ्री अगेन फोर प्लेसेस पर वन है. फर्स्ट देखते हैं ए बार बी बार सी. सेकेंड एक्सप्रेशन इज ए बार बी सी बार. नेक्स्ट इज ए बार बी सी एंड द लास्ट इज ए बी सी. तो दोनों एक्सप्रेशन हमने लिख लिए कॉरस्पॉन्डिंग. जहाँ जहाँ डिफरेंस में वन था और जहाँ जहाँ बोरो में वन था उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमने एक्सप्रेशन लिखी है डिफरेंस ऑन बोरो की. एक्सप्रेशन को नेक्स्ट जॉब है मुझे सिंप्लीफाई करना. सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं यहाँ पर के मैप यूज़ करेंगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ड्रॉ करते हैं के मैप फॉर डिफरेंस और दूसरा हम ड्रॉ करेंगे के मैप फॉर बोरो. थ्री वेरिएबल्स हैं तो के मैप के अंदर हमारे पास होंगे एट स्क्वेयर्स. दोनों ही केसेस में मेरे पास थ्री वेरिएबल्स थे. तो वन इज ए अनदर इज बी सी. ए बी सी ज़ीरो वन ज़ीरो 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 वन वन ज़ीरो वन वन ज़ीरो वन ज़ीरो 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 वन वन ज़ीरो वन वन. स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले डिफरेंस है ज़ीरो ज़ीरो वन तो ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन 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 वन. तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कोई भी ग्रुपिंग फिजिबल नहीं है. इट मीन्स डिफरेंस की एक्सप्रेशन क्या रहेगी सेम ही रहेगी. ए बार बी बार सी प्लस ए बार बी सी बार प्लस ए बी बार सी बार प्लस ए बी सी. सेकेंड हम मूव करते हैं यहाँ बोरो पर. बोरो में फर्स्ट टर्म है ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन वन ज़ीरो वन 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 वन. यहाँ ग्रुपिंग पॉसिबल्स हैं. दो दो के ग्रुप बनेंगे. फर्स्ट ग्रुप सेकेंड ग्रुप थर्ड ग्रुप. तो हमारे पास तीन ग्रुप्स हैं ग्रुप वन ग्रुप टू एंड नेक्स्ट इज ग्रुप थ्री. फर्स्ट ग्रुप हम ये वर्टिकल ले लेते हैं. सपोज ए बी सी ए बी सी ए बी सी. फर्स्ट ग्रुप इज दिस इज ज़ीरो वन वन एंड दिस इज वन वन वन. तो हमारा आंसर क्या आएगा यहाँ से बी सी. नेक्स्ट ग्रुप हम सपोज ये दिस वन लेते हैं. दिस इज ज़ीरो ज़ीरो वन एंड दिस इज ज़ीरो वन वन. तो आउटपुट क्या होगी. पहला ए कॉमन है यहाँ तो ए बार ए ज़ीरो था. सी कॉमन है तो सी. नेक्स्ट ग्रुप हम लेते हैं ये थर्ड. दिस इज ज़ीरो वन वन एंड दिस इज ज़ीरो वन ज़ीरो. तो फर्स्ट टू कॉमन है ए बार एंड बी. तो यहाँ से मुझे एक्सप्रेशन मिली बोरो इज इक्वल टू बी सी प्लस ए बार सी प्लस ए बार बी. तो हमारा सेकंड स्टेप ओवर हो चुका है जिसमें डिफरेंस की एक्सप्रेशन एग्जैक्टली सेम है बट बोरो को हमने सिंप्लीफाई किया. दिस इज़ द एक्सप्रेशन. नेक्स्ट जॉब मुझे स्टेप नंबर फोर पर जाना है जहाँ मुझे ड्रॉ करना है इन दोनों ही एक्सप्रेशन को. फिर से जैसा फुल एडर के केस में हमने देखा था कि एक्सप्रेशन काफ़ी बड़ी है तो हम लोग क्या करेंगे डिफरेंस का सर्किट अलग से ड्रॉ करेंगे और बोरो का सर्किट अलग से ड्रॉ करेंगे. तो नेक्स्ट हम करते हैं सर्किट ड्राइंग. तो हम चलते हैं स्टेप नंबर फोर पर. स्टेप नंबर फोर हमारा है ड्रॉ द सर्किट. तो ड्रॉ सर्किट में हम लोग फिर से एक्सप्रेशंस को लिखते हैं. डिफरेंस की एक्सप्रेशन मेरे पास थी ए बार बी बार सी प्लस ए बार बी सी बार प्लस ए बी बार सी बार प्लस ए बी सी. इसे ड्रॉ करने के लिए हम लेते हैं सबसे पहले ए बार. दिस इज ए बी सी. तो इनमें हमने क्या ली हैंडिंग. तो फर्स्ट टर्म मुझे मिली ए बार बी बार सी. नेक्स्ट मुझे चाहिए ए बार बी एंड सी बार. तो यहाँ से हमने ये ड्रैग कर लिया ए बार. इधर से हमने ड्रैग किया ये बी. फिर हमें चाहिए था सी बार. तो इधर हमने इस पर एक नॉट लगा दिया है. तो दिस इज़
सी बार एंडिंग लेंगे तो मुझे मिलेगा ए बार बी सी बार। नेक्स्ट इज ए बी बार एंड सी बार। ए को हमने यहाँ पीछे से ड्रॉ करते हैं, यहाँ से ड्रैग किया हमने ए, बी बार चाहिए, बी बार यहाँ ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, दिस इज बी बार। सी बार, ये सी बार आपका कैलकुलेटेड है, दिस इज सी बार। एंडिंग ऑफ दिस, दिस इज ए बी बार सी बार, तो ये हमने ड्रॉ किया था ए, दिस इज सॉरी दिस इज ए, दिस इज बी बार एंड दिस इज सी बार। एंड लास्ट इज ए बी सी, ए बी सी ड्रैग करते हैं, दिस इज ए बी फ्रॉम हेयर, तो ये हमने यहाँ से ले लिया बी, और सी को यहाँ से ड्रैग किया, तो दिस इज योर ए बी सी। तीनों टर्म्स में प्लस था तो हमने तीनों टर्म्स की क्या ले ली, यहाँ पर ऑरिंग ले ली, तो और यहाँ पर हमने लिया, तो दिस इज द डिफरेंस। तो जो एक्सप्रेशन थी हमारे पास उसको हमने ड्रॉ किया, सिंपल सर्किट डायग्राम है, आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम ड्रॉ करते हैं बोरो का सर्किट। बोरो की एक्सप्रेशन हमारे पास थी, बोरो इज इक्वल टू बी सी प्लस ए बार सी प्लस ए बार बी। तो हम ड्रॉ करते हैं सबसे पहले बी सी, एंड गेट लगाया हमने। नेक्स्ट इज ए बार सी, ए डॉट लगा दिया हमने, दिस इज ए बार, सॉरी ए बार और ये सी, दिस इज बी सी एंड दिस इज ए बार सी। नेक्स्ट इज ए बार बी, ए बार हमने यहीं से ड्रैग किया और ये था हमारा बी फ्रॉम दिस, दिस इज ए बार बी। सभी रिजल्ट्स में मुझे फिर से क्या चाहिए, यहाँ पर ऑरेंज चाहिए, तो दिस इज़ द रिज़ल्ट ऑफ बोरो। तो ये हमने ड्रॉ कर लिए दोनों सर्किट, ये तो आपका बोरो का सर्किट रहेगा और ये हमारा सर्किट था डिफरेंस का। दैट्स इट, वी आर डन विद फुल सब्ट्रैक्टर।